आज मैं आपको दिखा रहा हूँ हाउ टू कनेक्ट DVI विथ मॉनिटर। DVI कनेक्टर ये मैंने मंगाया था अमेज़ोन से, तो इसको लगा के दिखाता हूँ कि कैसा चल रहा है। मैंने सुना था कि इससे जो है क्लैरिटी बहुत प्यारी आती है, तो मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ DVI पे। देखो मेरा VGA भी है और DVI भी है। मेरे को DVI टू HDMI करना था, तो मैंने ये लाया हूँ, ये मंगा रखा है। ठीक है, लगा रहा हूँ। लगाना तो पड़ेगा मुझे। ऊपर से विद लैपटॉप और इसको लगाऊंगा इसके अंदर। अब देखते हैं इसकी कितनी क्लियरिटी आती है, दोनों में डिफरेंस कितना आता है। कहते हैं कि HDMI DVI केबल से लगाने से बहुत फ़र्क आता है, तो चेक करते हैं। देखो मैं आपको इसकी क्लियरिटी दिखाता हूँ। आप देख लो इन दोनों का डिफरेंस, ठीक है। और ये है मॉनिटर, और ये देख लो। अभी आपको दिखा देता हूँ, मैंने अभी DVI यूज़ कर रखा है, VGA यूज़ नहीं कर रखा है। DVI कर रखा है, तो DVI दिखाता हूँ आपको। ये देखो DVI लगा रखा है और HDMI केबल लगाई है, और ये रही इसकी क्लियरिटी। अब मैं इसमें कुछ गेम खेल के दिखाता हूँ एक बार। और ये लैपटॉप से कनेक्टेड है, तो चलो वैसे दिखा देता हूँ, मूवी दिखाता हूँ। चलो गेम भी दिखाते हैं। क्या वाला है यार। अब देख लो आप सीख लेंगे और इसकी। ठीक है, अभी मैं इसे गेम प्ले करके देखता हूँ। आप बताना इसमें कितना डिफरेंस आया। वैसा डिफरेंस तो बहुत ज़्यादा है, और इस पर स्क्रीन में आप लेफ्ट साइड ही देख लो, राइट वाली देख लो। बट हाँ है, इसकी बात तो DVI में बात है कि क्लियरिटी भी बहुत अच्छी दे रहा है। मुझे नहीं लगता था कभी मैं DVI चलाऊंगा यार। आप डिफरेंस देख लेना, मैं खाली एक गेम प्ले करके दिखाता हूँ। ओके, इतने में आपको डिफरेंस दिख गया होगा।